हेलो गाइज, आई एम हेतराम फ्रॉम नॉलेज ऑफ रॉयल इनफील्ड। तो गाइज आज की जो वीडियो है वो है कि एक इलेक्ट्रा है 2017 मॉडल और उसमें कट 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 की आवाज़ आ रही है, जैसे कि इंजन में कुछ बज रहा हो। तो अगर आप देखोगे तो आप भी कहोगे कि ये हाइड्रोलिक की आवाज़ है। तो बाइक में प्रॉब्लम क्या आई है वो मैं आपको दिखाता हूँ, और प्रॉब्लम किस वजह से आई है वो भी आप देखना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ये प्रॉब्लम आपके साथ भी आ सकती है। ऐसा ना हो कि उसके चक्कर में आप अपना ज़्यादा नुकसान कर बैठे। तो देखते रहिए वीडियो को। तो ये देखिए गाइस, आपने आवाज़ देख ली होगी इसकी, कैसे कंचे से बाज रहे हैं इसमें। तो अब हम इसका ऑयल फ़िल्टर खोलेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम ऑयल सप्लाई की होती है इस बाइक में, यूसी इंजन में। अगर इसका ऑयल की सप्लाई बंद हो जाए तो इसमें ऐसी आवाज़ आ जाती है। तो सबसे पहले हम क्या है, इसका ऑयल फ़िल्टर चेक करेंगे कि ऑयल फ़िल्टर से ऑयल की सप्लाई हो रही है कि नहीं हो रही है। तो ये देखिए, इसका ऑयल फ़िल्टर खोल कर देखते हैं। ये इसका ऑयल फ़िल्टर है, आप देख सकते हैं इसको। आपको नहीं पता लगेगा कि इसमें प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, ये एलोफिक का फ़िल्टर है वैसे। ये देखिए, इसमें जो इसका होल है, इसमें ऑयल अंदर ही पड़ा है, और इसमें ऑयल बहुत ही कम मिलता है अगर ऑयल की सप्लाई ढंग से हो रही होती है तो। क्योंकि सारा ऑयल फ़िल्टर होके जो हमारे हाइड्रोलिक है उनको चला जाता है और हेड में चला जाता है ऊपर। तो ये एलोफिक का फ़िल्टर है। और गाइस, ये फ़िल्टर चॉक हो चुका है, आप देख रहे हैं इसके ये जो होल्स हैं। ये देखिए, इसकी कैप भी ख़राब हो गई है। तो ये फ़िल्टर चॉक हो गया है, जिसमें ऑयल तो आ रहा है लेकिन ऑयल बाहर नहीं जा रहा सप्लाई फ़िल्टर होके। तो ऑयल की सप्लाई नहीं हो पा रही है। तो ये साउंड जो बाइक में आ रही थी, ये 2 दिन पहले से आ रही थी। तीसरे दिन ये कस्टमर बाइक को लेके आया है। तो अब देखिए, मैं इसमें नया फ़िल्टर लगाऊंगा, और जब ऑयल की सप्लाई बंद हो जाती है तो आवाज़ वो ज़्यादा आने लग जाती है। और जब ऑयल फ़िल्टर आप नया लगाओगे इसमें, तो इस आवाज़ को बंद होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो उसके बाद क्या है, ये फ़िल्टर हम निकाल के दूसरा लगा देंगे नया, और इसके ओरिंग जो दोनों हैं वो लगा देंगे। उसके बाद बाइक को स्टार्ट करेंगे। और मैंने इस बाइक वाले को थोड़ा टाइम दिया था कि भाई एक बार बाइक को एक दिन चला लो, उसके बाद नेक्स्ट डे इसका साउंड बताना मेरे को। अगर इसका कम हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो फिर आगे का जो प्रोसेस है वो देखेंगे। तो चलिए, मैंने इसको लगा रहा हूँ मैं, और फिर मैं आपको इसकी आवाज़ दिखाता हूँ। और एक दिन बाद ये गाड़ी आई है, आप इसके किलोमीटर चेक कर सकते हैं कि कितने किलोमीटर के बाद ये प्रॉब्लम इसकी सॉल्व हो गई है। तो कई बार क्या है कि मैकेनिक बता देता है कि भाई ऐसे ऐसे प्रॉब्लम हो गई है और इसके हाइड्रोलिक चेंज होंगे, तो कस्टमर करवा भी लेते हैं जिसका बजट ठीक होता है। बट थोड़ा ध्यान से काम कराएं, क्योंकि प्रॉब्लम कुछ और होती है और काम कुछ और हो जाता है। तो मैं इसको लगा के इसको स्टार्ट करके दिखाऊंगा आपको कि इसकी आवाज़ कम होगी कि नहीं होगी, क्योंकि नेक्स्ट डे ही जाके आवाज़ इसकी कम हो पाएगी। और नेक्स्ट डे जब बाइक आई थी तो उसकी वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। और गाइस, जो आपकी बाइक है उसकी जो सर्विस है, आप उसको टाइम टू टाइम कराइए,
क्योंकि अगर सर्विस टाइम होगी तो कभी फिल्टर तो ऑफ नहीं हो पाएगा कभी। तो ये देखिएगा इसकी आवाज़ जो बिल्कुल अब काफ़ी कम हो गई है और ये बाइक कहीं 15 किलोमीटर चली है। तो अगर ये थोड़ा और चलेगी तो बिल्कुल साउंड नॉर्मल हो जाएगा। तो ये प्रॉब्लम आई थी बाइक में, आप थोड़ा ध्यान रखो अपनी बाइक की।